बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सियासी इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में खुशामदीद जी। और जी हमारे पास एक 12 वोल्ट 10 एम्पेयर की जो चार्जर है जी, इंटेलिजेंट स्टेज बैटरी चार्जर 10 एम्पेयर का है जी। ये देखें DC 12 वोल्ट ऑटोमेटिक। तो इसको आज हम रिपेयर करना सीखेंगे जी। तो सबसे पहले तो ये रहा जिसका प्लग 220 वोल्ट वाला। तो इसको हम देखेंगे, अपने AC में लगा कर देखते हैं कि इसमें क्या फॉल्ट है जी। तो ये क्या करती है। तो ये रही हमारी AC 220 वोल्ट की लीडें। तो अभी हम इसको एक साथ कनेक्ट करते हैं जी। तो ये हमने कनेक्ट कर दिया जी, लेकिन जो हमारे चार्जर है इसकी जो ग्रीन LED है ये ग्लो करनी चाहिए जी, ग्लो नहीं कर रही जी। और ना ही ये इसमें किसी किस्म के जहाँ पर कुछ स्पार्क आ रही है तो स्पार्क नहीं भी बात कर आती, क्योंकि इसमें स्विचिंग ट्रांजिस्टर लगा होता है। तो लेकिन कुछ ना कुछ वोल्टेज तो शो होते हैं जी। अगर हम मीटर से चेक करें तो ऐसा इसमें वोल्टेज शो होते हैं जी, लेकिन इसमें जी देखें कोई वोल्टेज भी शो नहीं हो रहा है जी। तो चलिए हम अपने चार्जर खोल लेते हैं जी, और फिर देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है और इसको कैसे रिपेयर करेंगे। तो इसको खोलते हैं। सबसे पहले चार्जर को हमने खोल लिया जी। तो अब इस पर इसके सर्किट को जी। तो हम इसको अभी चेक करते हैं जिसमें क्या फॉल्ट है जी। ये लगी हुई रिले जिसको ऑटोमेटिक किया गया जिसको, तो इसको ऑटोमेटिक किया गया जी फ़ैन के लिए, DC फ़ैन या कूलर के लिए। ये रिले इसके मकसद के लिए लगाई हुई है जी। तो हम अपने इस कार्ड को बाहर निकालते हैं, फिर चेक करते हैं जिसको मज़ीद। तो हम इसे यहाँ से खोल लेते हैं जी अपने सर्किट को। जी हमने अपना कार्ड बाहर निकाल लिया जी। इस कार्ड को अब चेक करते हैं जी कि इसमें क्या फॉल्ट हो गया जी हमारी सप्लाई को। इस फॉल्ट को कैसे हम ट्रेस करेंगे। तो अब हम अपने कंपोनेंट्स को चेक करते हैं जी मल्टीमीटर के साथ कि क्या हमारा जो कौन सा कंपोनेंट जैसे हमारे चार्जर में जल गया है। तो सबसे पहले जी सर्किट को सीधा करके आपको दिखाते हैं जी। ये है जी 1 ओम की डिस्टेंस लगी है 2 वाट में जी। हमारा FT है जी, और ये हमारा IC है UC 3842 जो इस IC को अपन इस ट्रांजिस्टर को ऑन करता है। तो मज़ीद जो फ़िलहाल जो हमको दिख रहा है जी, ये जो आपको कैपेसिटर नज़र आ रहा होगा, जो हम आपको मज़ीद करीब से दिखाते हैं। ये देखें जी, जो कैपेसिटर इसके आउटपुट पे लगा हुआ है, ये कैपेसिटर फूला हुआ है जी। इस कैपेसिटर का मसला है जी, ये भी चेंज हमको करना ही पड़ेगा। तो इसके बाद हम मज़ीद देखेंगे कि हमारा ये FT है जी डिस्टेंस, और जो हमारा IC जल गया है या बच गया है, जिसको हम चेक करते हैं जी भी। तो सबसे पहले जी हम अपने FT को चेक करते हैं जी। ये हमारा FT रहा जी, 3 पॉइंट हमारे FT के। तो आपको करीब से दिखाते हैं जी, फोकस करके दिखाते हैं जी। तो ये रहा जी हमारा FT। हमारा बिल्कुल ठीक लग रहा है जी। तो ये डिस्टेंस हमारी ये डिस्टेंस भी हमारी बिल्कुल ठीक है जी। तो ये डिस्टेंस लगी हुई है जी जो हमारी सेफ्टी को ऑन करती हैं जी। ये 10 ओम की है जी, 10 ओम की। ये हमारा लगा हुआ है जी जीनो डायोड। ये भी ठीक लग रहा है जी।
तो ये 1.5 की डिस्टेंस है जी लगी हुई। ये भी ठीक लग रही है जी। तो आपको करीब से करके दिखाते हैं जी। ये देखें जी, 152 1.5 के है जी। ये वाली डिस्टेंस 1.5 के है जी। ये वाली लगी हुई है ये जी 10 एम की है, इसमें डायोड है। और ये 10 के की है, 10 के डिस्टेंस। तो ये हमारा आईसी लगा हुआ है जी। आईसी को हम बाहर में देखते हैं जी। तो ये हमारा कैपेसिटर है जी, जो आउटपुट पे लगा हुआ है इसके, जो फूल गया था। तो इसका बाहर निकालते हैं जी। ये कैपेसिटर हमें हर हाल में चेंज करना पड़ेगा, जो कैपेसिटर नहीं चल सकता जी, क्योंकि इस तरह से हम फूले हुए कैपेसिटर के साथ अपने चार्जर में सामान डालेंगे तो हमारा सामान जो है फ़ौरन जल जाएगा, वो नहीं चलेगा। तो जब कैपेसिटर ठीक नहीं होगा उस वक्त तक जी। ये देखें जी, हमारे कैपेसिटर के लात जिधर से फूल कर बाहर निकल गया जी। ये देखें, तो जी कैपेसिटर हमारा ख़राब हो गया जी। 25 वोल्ट 22 UF का कैपेसिटर है, इसको चेंज रिप्लेस करते हैं जी। तो मज़ीद आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम नया कैपेसिटर लगाते हैं जी। ये है ये हमारे पास नया कैपेसिटर, जो कि 25 वोल्ट 22 UF का ही है। तो इसको अब लगाते हैं जी। तो कैपेसिटर को लगाते वक्त इसकी पोलैरिटी का ख्याल रखें जी। आप अगर उल्टा लगाएंगे अपने कैपेसिटर को तो आपका चार्जर फ़ौरन जल जाएगा जी। तो ये देखें जी, ये जैसे निशानात बने हुए हैं जी सफ़ेद कलर के। तो ये इसकी जो नेगेटिव साइड है कैपेसिटर की, ये वाली, ये इस तरफ करेंगे जी। इस तरह लगाएंगे जिसको। जी हमारा जो है कैपेसिटर की प्लेटी बिल्कुल राइट प्लेटी में लगा है जी। अगर इसके उल्टा लगा देंगे हमको ना पता नहीं होगा तो ये हमारा जो चार्जर जल जाएगा। तो अक्सर औकात यही होता है, जब जो कैपेसिटर जल जाता है, कैपेसिटर फट जाता है, कैपेसिटर फूल जाता है, तो जो हमारा आईसी लगा हुआ है इसके मेन पे, जो कि हमारे एफटी को रन करता है जी, जो कि अभी हमने आपको बताया कि यूसी 3842, तो वो फ़ौरन जल जाता है जी। अक्सर औकात हमने यही देखा है। तो अब जी हम अपने चार्जर को ऑन करके देखते हैं। कैपेसिटर हमने लगा लिया जी। तो कैपेसिटर के साथ हमें यहाँ तक यकीन है कि जी आईसी जो यूसी 3842 है ये भी जल गया होगा। तो फ़िलहाल एक दफ़ा इसको ऑन करके देखते हैं जी। तो इसको लगाते हैं जी। ये देखें जी, लेकिन हमारा जो चार्जर ऑन नहीं हुआ। हमारे तमाम कंपोनेंट्स जो है बिल्कुल ठीक हैं जी। एफटी हमारा ठीक है, डिस्टेंस भी ठीक है, लेकिन अभी तक जो हमारा है जी चार्जर जो ऑन नहीं हुआ। तो इसका जो यकीनन यूसी 3842 से जल गया जी। इसको अब चेंज करते हैं। तो ये है ये हमारा आईसी यूसी 3842। तो इसको अब चेंज करते हैं जी। इसमें हमने बेस लगाई हुई है। तो बेस की मदद से आपको आईसी जो लगाना और उतारना बहुत आसान होता है और आपका जो सर्किट का प्रिंट है वो भी ख़राब नहीं होता। ये देखें जी, हमने आईसी उतार लिया जी। तो इसकी जगह पे हम नया आईसी लगाते हैं जी। ये देखें यूसी 3842। तो इसको लगाते हैं जी। आईसी को हमने लगाया जी। तो अब हम फिर चेक करते हैं हम चार्जर को। तो आईसी हमने लगा लिया जी। तो अपने चार्जर को अब चेक करके देखते हैं जी कि हमारा चार्जर ऑन हुआ कि नहीं हुआ। तो ये है हमारी लीड जिसको हम लगाते हैं 220 वोल्ट की लीड को। तो फिर आपको दिखाते हैं जी कि आया हमारा चार्जर ऑन होता है कि नहीं। ये देखें जी, हमारे चार्जर की जो ग्रीन एलईडी है ये देखें, आपको नज़र होगी, ये ग्लो कर रही है जी। ये देखें। तो इसके वोल्टेज चेक करते हैं जी कि हमारे चार्जर में कितने वोल्टेज आ गए हैं जी। तो इस बार जो हमारा चार्जर के जो एफटी है ये नहीं जले थे, ना ही कुछ रेजिस्टेंस जली थी, लेकिन जो हमारे चार्जर में मसला था वो आपको हमने दिखाया जी, शो करवाया। तो
इसके वोल्टेज को चेक करते हैं जी कि हमारे चार्जर पे कितने वोल्टेज आ रहे हैं जी। ये देखें जी, आपको नज़र आ रहा होगा जी 12.82 वोल्टेज हमारे चार्जर में आ गए हैं जी। चार्जर हमारा ऑन हो गया जी। इसको अब लोड पर लगा के देखते हैं। ये हमारे पास 6 एम्पेयर का एक ट्यूब है जी, बल्ब 12 वोल्ट का। इसको अब ऑन करके देखते हैं जी हमारे चार्जर से कि आज हमारे चार्जर से ऑन होता कि नहीं होता है। ये हमने लगाया जी, तो इसको अब स्विचिंग करते हैं जी। स्विचिंग करनी पड़ेगी इधर से हमें, तो फिर पता चलेगा जी हमें। ये देखें जी, हम स्विचिंग करते हैं इधर से। ये देखें जी, हमारा चार्जर चल पड़ा है जी, बिल्कुल ओके है जी, काम कर रहा है जी। तो हमारा चार्जर जो है बिल्कुल ओके हो गया जी, लोड पे चल रहा है। तो इसको अब हम फिट करते हैं जी, और फिर फिट करके इसको चला के देखते हैं। लो जी, अपना चार्जर को हमने फिट कर लिया है जी में केबल। तो अब इसको ऑन करके देखते हैं जी। ये रही जी हमारी 220 वोल्ट की लीड इसकी। तो इसको ये देखो जी हमने लगाया, तो ये हमारा चार्जर की एलईडी ग्लो कर रही है जी। ये आपको नजर आ रहा होगा। ये देखें जी, हमारा चार्जर बिल्कुल ओके हो गया जी। इसको हमने आपको लोड पे चला के दिखाया। तो इसमें ये फॉल्ट थे ये दो, ये कैपेसिटर्स का ये है, ये फूल गया था जी। तो और ये इसका ICB UC 3842 इसका ख़राब हो गया था जी। ये देखें। तो आज की वीडियो हमने आपको दिखाया कि आप किस तरह फॉल्ट को ट्रेस सकते हैं, और ट्रेसने के बाद फोन करने के बाद किस तरह अपने चार्जर को रिपेयर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करें जी। तो मुझे अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। और अगली वीडियो तक के लिए जी, अल्लाह हाफिज़।